हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? इस आशा करता हूँ हम लोग बढ़िया होंगे। तो वैसे यहाँ पर तमिल देख के समझ पाऊँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो वैसे क्या आपके पास भी सैमसंग का गैलेक्सी A12 डिवाइस है जी? कैसे अगर आपके पास भी सैमसंग का गैलेक्सी A12 डिवाइस है, लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड है कम आ रहा है, या स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रही, कैसे ठीक करें। तो वैसे यहाँ पर मैं इस मौका 100% फिक्स कराऊँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना चाहिए, यहाँ पर पहली बार है सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। वैसे यहाँ पर आपका सवाल है, आपका रीजन कुछ भी हो सकता है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है हमारे स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, भाई हमारा मोबाइल जना ओल्ड हो जा रहा है, स्पीकर में कुछ कुछ प्रॉब्लम आ गई है, हमारा स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें, हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी चली जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है। कोई भी प्रॉब्लम हो स्पीकर के रिगार्डिंग, आपको इस वीडियो को एंड तक फॉलो करना है। सबसे पहली बात तो आपको जाना है सेटिंग के अंदर। जैसे आप सेटिंग में आओगे आपको नीचे आना, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सॉफ्टवेयर अपडेट का। जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है हमारा डिवाइस है स्पीकर में साउंड कम हो चुका है ऑटोमेटिक। तो गाइस यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, सैमसंग के डिवाइस में कभी कभी अपडेट के साथ में बग आ जाते हैं, जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट आने के बाद आपका स्पीकर में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, ऑटोमेटिक साउंड रुक गया है या कुछ भी हो गया है, कम हो चुका है, तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को री करेंगे, उसमें आपके बग फिक्स हो जाएंगे। ये एक सॉफ्टवेयर इशू होता है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही फिक्स हो जाएगा। देन यहाँ पर उसके बाद आपको क्या करना है, नीचे जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एसबिलिटी, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसबिलिटी पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा हियरिंग इनहेंसमेंट, इस पर आपको क्लिक करना है। नीचे आना है आपको, सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा फोन स्पीकर, तो आपको चेक करना है ये लेफ्ट की साइड दिखा रहा है कि राइट की साइड दिखा रहा है। इससे होता क्या है, एक स्पीकर को आप बंद कर सकते हो नीचे या ऊपर वाले को, तो आपको यहाँ पर इसे बीच बीच में कर देना है। जैसे आप इसे डिफॉल्ट पे लगा दोगे आपके दोनों स्पीकर में ऊपर वाला टॉप या बॉटम, ठीक है, दोनों स्पीकर में साउंड आने रहेगा। अब किसी भाई का सवाल हो सकता है हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पे यानी कि बीचों बीच में लगाता है, तो आपको करना क्या, एक बार लेफ्ट या राइट करने के बाद दोबारा से इसे बीचों बीच में कर देना है, मतलब एक बार हिला देना इसे, ठीक है, ऑटोमेटिकली साउंड प्रॉपर तरीके से आने लगेगा। देन उसके बाद आपको आना बैक, यहाँ पर आपको जाना है गूगल पे, यहाँ पर आपको सर्च करना क्लियर स्पीकर। जैसे कि यहाँ पर क्लियर स्पीकर सर्च करोगे यहाँ पर आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर। फर्स्ट वेबसाइट पर आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पर यह दिखाई दे रहा है आपको बटन सा वाटर से निकलता, इस पर आपको क्लिक करना है। बट यहाँ पर थोड़ी देर में ऐड वगैरह आ जाएंगे, तो आपको ऐड पर बिल्कुल ध्यान नहीं देना है, वेबसाइट बिल्कुल फ्री है, ठीक है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे ये बटन सा आ रहा है, काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी भरा होगा आपके स्पीकर निकाल कर फेंक देगा, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। चलिए हम क्लिक करते हैं। तो देखा यहाँ पर जैसे आप इस पर क्लिक करोगे काफ़ी लाउडली साउंड होगा, धूल मिट्टी टेस्ट वगैरह कुछ भी हो निकाल कर फेंक देगा। आप इसे लगातार 20-20 सेकंड तक चलने देना है और 20-20 सेकंड तक एक चीज़ ध्यान रखें, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे ऑन होगा, इस पर क्लिक करोगे तो ऑफ होगा, ठीक है, ऑन ऑफ क्लिक करने से ही होगा, तो आप इसे ट्राई कर सकते हो। देन यहाँ पर आपको आना बैक, तो वैसे यहाँ पर इस सेटिंग को फॉलो करोगे आपका स्पीकर पूरी तरह से फिक्स हो जाएगा, प्रॉब्लम साउंड आने लगेगा, धूल मिट्टी होगी वो भी निकल जाएगी, पानी वगैरह भर चुका है वो भी निकल जाएगा, पूरी तरह से क्लीन एंड साफ हो जाएंगे। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना चाहिए, पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना, कोई सवाल है आपका कमेंट कर सकते हो। थैंक यू सो मच, आज की वीडियो में बस इतना है।